हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। आज मैं लगाने जा रही हूँ गुलाब की कटिंग। देखिए, ये मैंने कटिंग ली है तो मैं इसको इस तरह से इसको कलम कर दूंगी। और मैंने 2-3 कटिंग ले रखी हैं। 2-3 कटिंग लगाऊंगी तो हमारी कोई ना कोई एक कटिंग तैयार हो जाएगी। और ये देखिए, अब मैं इसमें एलोवेरा जेल में इसको डिप करूंगी ताकि हमारी किसी भी कटिंग में फंगस ना लगे। या तो हम इसमें हल्दी लगाते हैं या फंगस पाउडर। मैंने एलोवेरा लगाया हुआ है और मैंने एक कटिंग लगा दी है। मैं इसी में तीनों कटिंग लगा दूंगी। तो ये हमारी जब इसमें रूटिंग हो जाएगी तो मैं आपको दिखाऊंगी कि गुलाब की कटिंग सर्दियों में कैसे लगाते हैं।